मेरा नाम है कुलदीप और आप सब देख रहे हैं मेरी चैनल टेक आर्ट। तो रोज़ की तरह फिर से मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक और नया टेक, जो कि है वर्नी का ईयरफोन जिसका नाम है टॉप गियर, और ये है 4D साउंड इफेक्ट सिस्टम के साथ। तो देखते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन और करते हैं इसको अनबॉक्स। तो इसकी स्पेसिफिकेशन है, इसका नाम है टॉप गियर, इसके कलर है गोल्ड, ग्रे, रेड और ब्लैक, 3.5 mm जैक, और इसके अंदर क्या है, इसकी प्राइस है 599 रुपये, 599, और कुछ है नहीं। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। तो ये रही इसकी पैकिंग। तो इसके साथ हमको ये मिलता है एक पाउच ईयरफोन रखने के लिए, जिस पे है वर्नी प्रीमियर की ब्रांडिंग। ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का पाउच है, काफ़ी मजबूत भी है। इसको रखते हैं साइड में। ये दिए गए हैं 2 एक्स्ट्रा ईयरबड, इसको भी रखते हैं साइड में। और ये ईयरफोन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और ये थोड़े हैवी भी है। इसके भी ये इधर माइक्रोफोन दिया गया है बात करने के लिए। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये ऊपर का पूरा मेटल का बना हुआ है। तो चलिए इसको फ़ोन से कनेक्ट करके इसको टेस्ट करते हैं। इस ईयरफोन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अगर आपको ये ईयरफोन लेना हो तो आप वर्नी की ऑनलाइन साइट पे जाके भी इसको परचेस कर सकते हैं, या फिर अपने किसी पास में फ़ोन एसेसरी शॉप में जाके भी आप इसको परचेस कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में।